जय जगन्नाथ बंधु मैंने मु मिटू मो यूट्यूब चैनल मिटू फार्मास तरफ आपको स्वागत जनाऊँ। बंधु मैंने आज गोटे कफ सिरप विषय आज आलोचना करवा ता ना हूँ आलेक्स जूनियर कफ सिरप। आलेक्स जूनियर जूनियर माने हूँ छोट पिलांकर काश सिरपटी ये हूँ दि जाए पिलांकर को प्रकार काश भल करने से मत जाना ता सहित जाना आगु खाइले कौन लाभ हम कौन क्षति हम केते टंका आसूची केमी दबा खावाई सब जाना वीडियो शेष पर्यटन देखते जानतु से जो आलेक्स जूनियर कफ सिरप विषय यदि मैं चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ वीडियोटी शेष पर्यटन देखते आसन बंधु मैंने देरी नक आज आलोचना करवा से जो सिरप ना हूँ तार आलेक्स जूनियर कफ सिरप। आलेक्स जूनियर कफ सिरप ये हूँ आपंकर ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रस्तुत कर पैकिंग आसूची प्लास्टिक बोतल 60 ml 60 ml को आमर MRP पलि आस 95 टंका। आसन जाना कंपोजिशन विषय जाना कौन कौन मिसिक अच्छी ये हूँ दुईटी औषध बा दुईटी कंपोजिशन मिश्रिक तैयारी कर गोटे हूँ आपंकर डेक्स्ट्रोमेथ्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड एवं क्लोरोफेनिरामाइन मिलेट 5 mg और 2 mg रे रोचे इच 5 ml कंटेन्स जाना विषय आसन जाना यूजेस बा बेनिफिट्स कौन प्रोब्लेम थे डॉक्टर को दे था व्यवहार करने आप पिला को ये सिरपटी मुख्य जिनस आपंकर पिलार जो ड्राई कफ बा सुखिला काश दे था सुखिला काश जानते खू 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 काश हो खाली खू खू हो माने कफ ना कि खू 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 काशी काशी बांति कर दूसरी जहाँद्वारा कि पिला भल खाऊनी आउ शोला मात्र काशुची विभिन्न टाइम काश हो जो सुखिला काशटा ताप ये बहुत बढ़िया जिनसटे ये हूँ ड्राई कफ सिरपटे आपण पिला पर ता सहित आउ टे जाना विषय जो कंपोजिशन रहा डेक्स्ट्रोमेथ्रोपेन हाइड्रोब्रोमाइड ये हूँ गोटे आंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी माने आपंकर जो आंटी एलर्जिक जनित जो ठंडा हुए कौन ना आमर सीजन चेंज है कि नाकरू भोईला नाकरू बोची सीजन चेंज ठंडा हो जाऊँगी सडन ठंडा हो जाऊँगी से सहित जो हूँ क्लोरोफेनिरामाइन मिलेट जोटा रहा से हूँ कौन ना हूँ आपंकर कौन करे जो आमर ब्रेन को जो जो आमर बॉडी रे एक्टिविटी हुए सडन ब्रेन को कौन हुए से गोटे आमर मैग्नेट टाइप रो सिग्नल दे थाए जहाँद्वारा कि आमर जहाँ भल मंद सुविधा असुविधा जहाँ हूँ आम बॉडी एक्टिविटी आम सडन फिल कर आपको दबा द्वारा कौन हो ये सडन ताको कैप्चर कर दिए जोटा कि आपंकर कौन हुए ना जो काशटा आपको खाइबा द्वारा जो काशटा सडन ब्रेक बा कमेवाई साहय करते जानिले ये मुख्य जिनस जाना पाइले ये हूँ गोटे ड्राई कफ सिरप। आसन जाना साइड इफेक्ट कौन हुए ना पिलार बेले बेले कौन हुए ना हूँ पेटटा जाम जाम हुए पतला झाड़ा जाए है आउ निद ठीक हुए बाचाड़िया हमें एमती कम केस आसे जदि आसूची तुरंत डॉक्टर परामर्श करेंगे। डोजेसटा हूँ आपंकर डॉक्टर मत नहीं दे था कहीं पिलार वेट आ एज अनुसार दे था तथापि जानापी कहीदे आपंकर वर्ष को 5 वर्ष पिला 5 ml दिन को 3 थर खाली पेटे खाईपर खाइबा पर खाईपर ता सहित 5 वर्ष रु आप 10 वर्ष पिला 7.5 ml बा 7.5 ml दिन को 3 थर खाया पूर्व कि खाया पर खाईपर किंतु डोजेसटा डॉक्टर आपन पिलार कंडीशन देखि फाइनाल करि थांते पाइबे जेहेतु भल जिनसटे आप पाखे औषध दोकान सहज पाइपर। आशा कर बंधु वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी वीडियो को लाइक करेंगे चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे सांगसाथी मानक शेयर करेंगे रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।